उसका हाथ छोड़ दे डेंस, उसको फ्री चलने दे। हाँ हाँ सर, वो क्या है ना, अभी ये जंगलों से इतना खास रिश्ता हो गया ना कि ऐसा हो गया था कि एक बार उधर उधर में किया बाल गीला कर दिया देख। बाकी कोणी काही केलं नसेल तर हाँ ले चप्पल नहीं बेटा, शू है वो।
इधर से बच्चा, इधर से डार्लिंग, इधर से। आराम से जाओ, स्लो।